कि आजकल छोटे-छोटे बच्चों को कहते हैं साइनस की प्रॉब्लम रहती है, एलर्जी की प्रॉब्लम रहती है। बच्चा मेरा 10 साल का है, लोग कहते हैं कि उसको 3 बार निमोनिया हो चुका है, ठीक है। जबकि हमने सारे टेस्ट करवा लिए, कोई रिस्क फैक्टर समझ नहीं आ रहा। वो रिस्क फैक्टर तो आपके पास खुद ही है कि बच्चा आपका कहता है एकदम कहते हैं ठंडा पानी पी रहा है, फ्रिज में खेल के आता है बाहर और वो भी रनिंग करके आता है, भाग के आता है ग्राउंड में और आते ही ठंडी बोतल मुँह में लगा लेता है। तो वो अपने आप में ही कहते हैं एक रिस्क फैक्टर आ रहा है, ठीक है। तो ऐसा बच्चों के साथ नहीं करना चाहिए। किसी के साथ भी नहीं करनी चाहिए। पूरा वीडियो देखने के लिए फिट रहे इंडिया के चैनल पर जाएं।